बड़ों के लिए टॉप 5 खांसी की सिरप। एक एस्कोरिल खांसी सिरप खांसी और सांस में आराम देता है। बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। 2 हिमालय कॉफलेट सिरप हल्की खांसी में राहत देता है, गले की खराश कम करता है। 3 ग्रिलिंगटस बीएम सिरप बलगम वाली खांसी में असरदार, छाती में जमा बलगम को ढीला करता है। 4 डाबर हॉनेटस गले को सुकून देता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी बढ़ाता है। 5 बेनेड्रिल खांसी सिरप सूखी खांसी में आराम देता है, गले की जलन कम करता है।